अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये क्या है ये चिकन रोल है। भाई? ये चिकन रोल कहाँ से है? ये चिकन रोल है, देख ये चिकन रोल है। तो तुम्हें क्या बंद कबाब नजर आ रहा है? बादल कबाब भी होते हैं क्या? अरे बंद कबाब भाई। बंद कबाब लड़ क्यों रहे हो भाई? मैंने कुछ गलती कर लिया क्या तुमसे पूछ के? ये क्या है क्या? शक्ल से तो पढ़ा लिखा लगता है तुम्हारे। यार पता नहीं कितने टाइम आनी हुई है आपको। चल निकल यहाँ से।